बिग बॉस के घर में चल रहे टेडी रेशन टास्क में अब पूरा फोकस एक इंसान पर आ गया है और वो है सहबाज। इस बार उसने ऐसा कदम उठाया जिससे न सिर्फ घरवाले नाराज हैं बल्कि दर्शक भी हैरान हैं। शुरुआत हुई मालती से, जो टास्क के दौरान बार बार टेडी गिरा रही थी और जानबूझकर घरवालों का राशन कम करवा रही थी। सबको साफ दिख रहा था कि वो ये सब फोकस में रहने के लिए कर रही है। लेकिन सबसे बड़ा झटका तब लगा जब सहबाज ने मालती के इस गलत काम को सही ठहराना शुरू कर दिया। वो बोला, मालती, तू जो कर रही है बिल्कुल सही कर रही है, मैं तेरे साथ हूं। बस ये सुनते ही बशीर भड़क गया, और सही भी था। बशीर ने साफ कहा कि गलत चीज को सही बोलना सिर्फ गेम नहीं, बल्कि घरवालों की मेहनत और राशन के साथ मजाक है। लेकिन सहबाज ने बात मानने के बजाय और उल्टा बशीर से बहस शुरू कर दी। वो इतनी बदजुबानी पर उतर आया कि घर का माहौल एकदम गर्म हो गया। सहबाज बार बार चिल्ला चिल्ला कर अपनी बात मनवाने की कोशिश करता रहा, पर असल में साफ दिख रहा था कि वो गलत को सही साबित करने की जिद में खुद का इमेज खराब कर रहा है। घरवालों ने भी धीरे धीरे सहबाज से दूरी बना ली, क्योंकि अब सबको समझ आ गया कि वो औरतों का मसीहा नहीं, बल्कि ड्रामे का पार्टनर बन चुका है। पॉपकॉर्न वर्डिक्ट। सहबाज ने इस टास्क में अपनी साख खुद मिटा ली।